નમસ્કાર ધોરણ સાતના વ્હાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારું હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર છઠ્ઠો છે સેમેસ્ટર બીજાનો માલ માલવાજી ફોજદાર એમનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાય અને અભ્યાસનું સોલ્યુશન આ વિડિયો લેક્ચરમાં જોવાના છીએ તો ચાલો મિત્રો અભ્યાસથી શરૂઆત કરીએ જેમાં પહેલો પ્રશ્ન છે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે મૌલિક ઉત્તર દીધીએ જેમાં પહેલું માલવજી શિવાજી કા વધ કરને કે લીએ ક્યો તૈયાર હોત ગયા तो जवाब से मालव जी के पिता शिवाजी की सेना में सिपाही थे उन्होंने देश की रक्षा के लिए अपने प्राण दे दिए उनको मरे दो वर्ष हो गए तब से मालव जी और उसकी मां ने किसी तरह अपना गुजारा किया परंतु पिछले तीन महीनों से उन्हें पेट भर अन्न मिलना मुश्किल हो गया था मालव जी अपनी इसी बुरी दशा के बारे में सोच रहा था उसी समय एक सैनिक ने आकर मालव जी से कहा कि यदि तुम शिवाजी का वध कर दो तो मैं तुम्हें धन दूंगा उसी धन के लालच में मालवजी शिवाजी का वध करने के लिए तैयार हो गया बीजू से अपनी हत्या के बारे में शिवाजी ने कौन-कौन सी शंकाएं व्यक्त की तो शिवाजी जान, जानना चाहते थे कि मालवजी उनका वध क्यों करना चाहते हैं क्या वह उन्हें मारकर मराठा साम्राज्य का मालिक बनना चाहता है क्यों उन्होंने उसे कभी आनी पहुंचाने की कोशिश की थी क्या उन्होंने कभी राष्ट्र की प्रतिष्ठा पर धब्बा लगाया था इस प्रकार अपनी हत्या के बारे में शिवाजी ने भिन्न भिन्न शंकाए व्यक्त की त्रीजु से तुम इस एकांकी को और कौन सा शीर्षक देना चाहोगे तो मैं इस इसकी को शिवाजी की क्षमाशीलता शीर्षक देना चाहूंगा चौथु शिवाजी तो बालक को सेना में क्यों भर्ती करना चाहते थे तो बालक अपनी चाल चालढ़ और बातों से वीर पुत्र और सत्यवादी लगता था वह बहुत निडर था उसमें वीरता कूट कर भरी थी वह अपनी माँ माता का भक्त था शिवाजी को विश्वास हो गया था कि मातृभूमि की सेवा में यह बालक कोई कसर नहीं रखेगा बालक के ऐसे ही गुण से प्रभावित होकर शिवाजी उसे अपनी सेना में भर्ती करना चाहते थे पांचवां बालक अपनी माँ का पालन पोषण करने की जिम्मेदारी शिवाजी को क्यों सौंपता है तो शिवाजी ने दिखा दिखावटी क्रोध कर बालक को जेल खाने में बंद करने का आदेश दिया था उन्होंने अगले दिन उसे मृत्युदंड देने की बात की थी बालक यही समझता था कि उसके अपराध के लिए शिवाजी उसे मृत्युदंड अवश्य देंगे उसकी मृत्यु के बाद अपनी माँ अकेली हो बेसहारा हो जाएगी इसीलिए वह अपनी माँ का पालन पोषण करने की जिम्मेदारी शिवाजी को सौंपता है प्रश्न बीजू से अंदाज अपना अपना देश की रक्षा के लिए लड़ने वाला सैनिक युद्ध में आहत हुआ है वह अंतिम सांसें ले रहा है वह क्या सोचता होगा बताइए तो देश की रक्षा के लिए युद्ध में घायल हो होकर अंतिम सांसें लेता हुआ सैनिक अपने आप को धन्य मानता होगा कि उसका जीवन देश के लिए काम आ गया साथ ही उसे अपने परिवार का भी ख्याल आया होगा वह सोचता होगा कि उसके शहीद हो जाने के बाद पता नहीं उसके बुढ़े माता पिता पत्नी और बच्चों की क्या दशा होगी सरकार उनकी मदद करेगी या नहीं प्रश्न से नीचे दिए गए शब्द इकाई के जिन जिन वाक्यों में प्रयोग हुआ हो उन्हें उन वाक्यों को पढ़िए तो पहलू दृष्टि से शिवाजी प्रेम भरी दृष्टि से ताना जी की ओर देखते हैं बीजू से सत्यवादी तुम वीर पुत्र हो सत्यवादी हो प्रतिष्ठा तो क्या मैंने कभी राष्ट्र की प्रतिष्ठा पर धब्बा लगाया है न्योछावर तो उन्होंने देश की रक्षा के लिए अपने प्राण न्योछावर कर दिए पांच मुझे दर्शन मरने से पहले मैं अपनी पूजनीय माता को एक बार दर्शन करना चाहता हूँ झूठ तो झूठ बोलकर मृत्यु से बचना नहीं चाहता सातमो से विश्वास मेरा विश्वास है कि मातृभूमि की सेवा में यह बालक कसर नहीं रखेगा मुग्ध तो मैं तो उस इसकी वीरता और साहस पर मुग्ध हूँ चिंता तो रात दिन में इसी चिंता में रहता हूँ कि किस प्रकार भारत माता का दुख दूर करूँगा दसमुच है हटूँगा मैं कभी मातृभूमि की सेवा से पीछे ना हटूँगा प्रश्न नंबर चार इस इकाई का नाट्यकरण कीजिए तो मित्रों आ तो नाटक तुम्हारे भजवा है त्यार पी स्वाध्याय प्रश्न है तो स्वाध्याय में प्रश्न नंबर पहलो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए जेमा पहलू मालवजी शिवाजी का वध करने के कौन से दो कारण बताता है तो मालवजी शिवाजी का वध करने का पहला कारण यह बताता है कि युद्ध में उसके पिता के मरने के बाद उन्होंने उसके परिवार के भरण पोषण की परवाह नहीं की दूसरा कारण यह बताता है कि धन के अभाव में वह और उसकी माँ भूखे मर रहे थे उसी समय एक सैनिक ने उसे शिवाजी की हत्या करने पर धन देने का लालच दिया बीजू कष्ट होने पर भी मालव जी शिवाजी के पास क्यों नहीं गया तो मालव जी के पिता शिवाजी की सेना में सिपाही थे युद्ध में लड़ते हुए उनकी मृत्यु हो गई मालव जी मानते थे कि जिस वीर सैनिक ने देश की रक्षा के लिए अपने प्राण दिए उसके परिवार की चिंता करना शिवाजी का कर्तव्य था यही सोचकर कष्ट होने पर भी मालव जी शिवाजी के पास नहीं गए त्रीजु मृत्यु दंड के पहले बालक ने कौन सी भीख मांगी तो मृत्युदंड से पहले बालक ने अपनी पूंजनीय माता के दर्शन करने के शिवाजी से भीख मांगी चौथू शिवाजी बालक की परीक्षा लेने के बाद क्या करना चाहते थे तो शिवाजी बालक की परीक्षा लेने के बाद उसे से मुक्त कर अपनी सेना में भर्ती करना चाहते थे प्रश्न नंबर बीजों निम्नलिखित उचित उक्ति कौन किसे कहता है लिखिए तो पहलू जब तुम्हें इतना कष्ट था तब तुम मेरे पास क्यों नहीं आए तो शिवाजी मालव जी से कहते हैं मरने से पहले मैं अपनी पूंजनीय माता का एक बार दर्शन करना चाहता हूँ तो ये मालव जी शिवाजी हैं है। तो तो है। तुम्हारे ही जैसे सेना नायकों पर भारत माता गर्व करती है तो शिवाजी तानाजी से कहते हैं पांचवों से महाराज एक बालक आपसे मिलना चाहता है दरबान शिवाजी से कहता है छठों से मैं तुमसे यही आशा करता हूँ शिवाजी માલવજીસે કહેતા હૈ મહારાજ ય શરીર આપકા હૈ માલવજી શિવાજીસે કહેતા હૈ પ્રશ્ન ત્રીજું નિમ્નલિખિત પરિછદ કા માતૃભાષામાં અનુવાદ કીધ છે તો અહીંયાથી છે પુત્ર જે રીતે તું તારી માતાના દુઃખથી દુઃખી થઈને વ્યાકુળ થઈ રહ્યો છે તેવી જ રીતે હું પણ દુઃખી છું રાત દિવસ હું એ જ ચિંતામાં રહું છું કે કેવી રીતે ભારત માતાના દુઃખ દૂર કરી શકું મહારાજ આ શરીર તમારું છે હું પ્રતિજ્ઞા કરું છું કે જ્યાં સુધી આ શરીરમાં પ્રાણ છે હું કદી માતૃભૂમિની સેવામાં પાછો નહીં પડીશ प्रश्न नंबर चौथो से उदाहरण के आधारित नीचे दिए गए शब्दों को उचित क्रम रख कर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए छोड़कर अपना बापू बापू अपना काम छोड़कर आटा पिसने लगे बीजा माँव से शिवाजी अपनी उसकी और प्रेम दृष्टि से देख रहे थे जो बात सत्य है उसमें अवश्य बता दूंगा फिर तुम्हारे मन में क्या बात थी દેશ અસફલ નહી પરિશ્રમી તો ગુણવાંચક વિશેષણ ત્યાર પછી બીસ કિલો તો પરિમાણ વાંચક છે પાંચ મીટર તો પરિમાણ છે પચીસ તો સંખ્યા અને સહી તો ગુણ છે બહુ તો પરિમાણ વાંચક છે અને તીન તો સંખ્યા વાંચક છે કુછ તો અનિશ્ચિત સંખ્યા વાંચક થોડા તો પરિમાણ વાંચક વે તો સર્વનામિક ઓર કિસ તો એમાં આવશે સર્વનામિક તો મિત્રો થેન્ક યુ વેરી મચ અંત સુધી વિડીયો લેક્ચરને જોવા માટે ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડિયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત